जितना कम पता हो लोगों को अच्छा ही है। निकाले कुछ तेल निकाले जिसे बोलते हैं ना, तेल निकल जाए करने। वो कैसे माँ बाप जो ना समझे अपनी औलाद को, यार डकैती करना चाहता तो डकैती में चोरी में आप उसका हाथ नहीं देंगे, साथ देंगे ना। Hello and welcome to another episode of our Candid Conversation series. Today we are going to speak with Mr. Jameel Khan. Before we proceed, do not forget to subscribe to Binge Buddies. Hello Jameel sir, welcome to Binge Buddies. Hi, hi, how are you? All good, thank you so much. I'm so excited to speak with you. Same here, pleasure is all mine and I'm so excited to be with you guys and I hope you have a great run at this. Oh yes, that's the feeling is very, very mutual. So, we have seen you in Gullak as Santosh Mishra, the most loved character, let me put it out there to begin with. Then, we've seen you in Baby, though a small part, but Taufeeq ko zehen se nikalna namumkin hai. It was such an impact of your character. Phir, we've seen you in Chalte Chalte as the traffic cop. And how can I not mention Asghar Khan from Gangs of Wasseypur? So, ये तो हुई फिल्मों की बात है। Of course, there are many more. हम दिल ले चुके सनम भी आपने उसमें भी आपका किरदार रहा है। You have done plenty amount of TV commercials और numerous amount of theatre plays आपने किए हुए हैं। You have been in the industry and your career is over 20 plus years. Does it feel like कि 20 साल हो चुके हैं? Yes and no, both. लगता नहीं है बिकॉज इट वॉज लाइक अ ब्रीज। बड़े इत्मीनान से मजे लेते हुए गुजरा है ये वक्त और गाहे बगाहे अच्छी चीजें भी आई हैं इसमें और देयर हैज बीन अ लल एट टाइम्स बट व्हिच इज ओके व्हिच आई मीन आई थिंक इट्स अ पार्ट ऑफ द गेम एंड व्हेन यू आर अ बिट पिकी एंड चूजी अबाउट स्टफ then things do pace out in such a manner. Lekin upar wale ka bada karam raha hai ki on and off I have been getting good projects and to have been able to sustain for such a period of time, which is long period of time, and to have been able to, you know, get roles of the kind that I've been getting consistently, but in a spaced out manner. I think I'm blessed and बाहर से आके बॉम्बे में एक जगह बनाना, एक मकाम बनाना, वो अपने आप में ही बहुत बड़ा चैलेंजिंग काम होता है। तो आई फील ब्लेस्ड एंड आई फील दैट यू नो ऊपर वाले का बड़ा करम रहा है कि हम कंसिस्टेंटली काम करते रहें और लोगों को अभी तक याद है वो चीजें और लोग अभी भी पसंद करते हैं। तो आई वुड जस्ट फोल्ड माई हैंड एंड से थैंक यू टू पीपल हु लव माई वर्क। क्या बात है। नहीं, आपके somehow and as you very correctly mentioned कि you paced out your choices, never we saw you एक typecast की तरह, nothing wrong with that, but never we saw you कि आपने एक ही किरदार को अलग अलग movies में अलग अलग on screen portray किया, which is the best thing I feel, because आपको हर बार जब आप आते हैं तो आपसे एक अलग उम्मीद होती है कि आप कुछ अलग करेंगे, इसमें कुछ अलग देखने मिलेगा, and I think that's what keeps as an audience also engaging, so thank you for that. थोड़ा पीछे चलते हैं आपके बचपन की ओर। वेरी रेयरली ऐसा कॉम्बिनेशन देखने मिलता है जहां बच्चे पढ़ाई में भी अच्छे हैं, खेलकूद में अच्छे हैं और ड्रामेटिक्स एंड परफॉर्मिंग आर्ट्स में भी इंटरेस्ट है। ये कैसे रहा? हाउ डिड यू डेवलप दैट इंटरेस्ट परफॉर्मिंग आर्ट्स की तरफ, पढ़ाई में अच्छे होने के साथ साथ? आई थिंक दैट इज द एडवांटेज ऑफ बीइंग in a boarding school. Okay. And मैं उसका total credit Sherwood को दूंगा, जहां पर कि in a boarding school, in a good boarding school, आपको तमाम choices मिलती हैं, sports की, extra curriculars की, और obviously जिसके लिए आप गए हैं तालीम की, education की, वो तो है ही। तो वहां पर जाने के बाद जब आपकी आपकी आंखें चुंधिया जाती हैं, जब देखते हैं कि देयर इज सो मच टू डू एंड देयर इज सो लिटिल टाइम, एवरी मिनट ऑफ योर्स इज प्लान्ड एंड चॉक्ड आउट, द एंटायर डे इज चॉक्ड आउट, यू गेट अप राइट फ्रॉम गेटिंग अप टू गोइंग बैक टू स्लीप। उस चीज की वजह से आपको अपॉर्चुनिटीज बहुत मिलती हैं, आपको चॉइसेस मिलते हैं, तो यू फिगर आउट
what you want to do, how you want to spend that time. And there are some students who waste away time, I would say, not use that to their advantage. आपके पास इतनी चीजें हैं करने के लिए और आप उसमें चूज करिए ना, क्या जिसमें आपको मजा आ रहा है वो कीजिए जी. तो वो अपॉर्चुनिटी मेरे पास थी. स्पोर्ट्स में खेलता था और आई वॉज अ बिट ऑफ एन ऑलराउंडर. तो फुटबॉल, क्रिकेट, हॉकी, वॉलीबॉल, बास्केटबॉल, लॉन टेनिस, टेबल टेनिस, बैडमिंटन, यू नो, यू नेम इट, आई वॉज देयर इन एवरीथिंग. इतनी सारी चीजों का मौका वहां पर मिला. Right. और आपको आपका दिमाग भी खुलता. हालांकि एट दैट टाइम यू नॉट रियली क्लियर व्हाट यू वांट टू डू, एटलीस्ट आई वाज़न्ट. यू नो कि आपको स्पोर्ट्स में जाना है, यू वांट टू मेक दैट अ करियर और वन ऑफ दीज एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज लाइक ड्रामा और म्यूजिक और आर्ट, डू यू वांट टू टेक दैट अप एज अ करियर. और मेरे खानदान में तो दूर दूर तक आर्ट से कोई ताल्लुक ही नहीं था किसी का भी. जी. पूरे क्लैन में नहीं. So it was a very, you know, out of the box choice for me, but my parents were very cool, very chilled out. In my, yeah, so they're very. अगला question आपके parents को लेकर ही है, to follow up on that. जब आपने उन्हें बताया या जब you made up your mind कि आपको performing arts या acting में आपको मजा आ रहा है, ये आपको pursue करना है, आगे देखा जाएगा. When you said it out loud to your parents ki this is it and I want to move out for this, how was the response? Were they absolutely supportive ki thode dange ho gaye ghar mein, kya ho gaya? Nahi, dange honge to bilkul nahi hue. They were numbed out, cold. Okay. Ki ye aaya kahan se? This was a complete debris for them. Right. Ki ye to matlab academics tak to theek tha, chalo sciences se arts mein gaya ye bhi theek tha. लेकिन उससे कम्प्लीटली परफॉर्मिंग आर्ट्स में, ड्रामेटिक्स में जाना चाह रहा. और फिल्मों का मेरा कोई बिल्कुल इरादा नहीं था एक्चुअली. ओके. हाँ, बिकॉज आई वाज डूइंग थिएटर राइट फ्रॉम माय शैवुड डेज एंड थ्रू माय कॉलेज आई वाज डूइंग थिएटर, ऑब्वियसली एट दैट लेवल ओनली, नॉट एट अ प्रोफेशनल लेवल. बॉम्बे आने का मकसद ये था टू डू प्रोफेशनल थिएटर एंड नॉट रियली टू डू सिनेमा और टेलीविजन फॉर दैट मैटर. That was not my goal at all. तो initially ये था कि भाई जाएंगे theatre करेंगे. और फिर करते करते उस दौरान ये एहसास हुआ कि भाई theatre से रोजी रोटी नहीं चलने वाली. जी. तो कुछ और भी करना पड़ेगा. जी जी जी. तो कुछ और करना क्या करेंगे? तो जो affiliated field था उसमें फिर हाथ पैर मारना शुरू किया. उस तरीके से रास्ता खुला. आपने एक इंटरव्यू में मेंशन किया है और मैं वो बात कोट करना चाहूंगा आपकी, कि आपके फादर साहब ने, आप जब आ रहे थे मुंबई की ओर आपका करियर को एक्सप्लोर करने और थिएटर को प्रोफेशनली करने जैसा आप कह रहे हैं, तो उन्होंने एज अ पीस ऑफ एडवाइस आपको ये बताया कि सुनो, माँ बाप जो कमाते हैं वो अपने बच्चों के लिए कमाते हैं, तो अगर वहां जाकर किसी चीज की जरूरत पड़े तो बेझिझक मांग लेना. बिल्कुल सही. And which is why my dad is my hero. वो उन्होंने कभी मेरी राह मुश्किल नहीं की. मेरी राह उन्होंने हमेशा आसान की और बहुत सोच समझा के, बहुत प्रैक्टिकलिटीज को समझा के कि बेटा ये जिंदगी तुम्हारी है. बनाओगे बिगाड़ोगे तो तुम खुद बनाओगे या खुद बिगाड़ोगे, ये फैसला तुम्हें करना. जी जी. मेरे लिए मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता. मेरे डैड का ये कहना था कि मेरी जिंदगी पर कोई फर्क नहीं पड़ता. जी जी. मैं अपनी जिंदगी बनानी है या बिगाड़नी है तो फैसला जो भी करो बहुत सोच समझ के करो, और अगर फैसला कर लिया है तो फिर उस पर बहुत ही शिद्दत के साथ उस पर अमल करो. बिल्कुल बिल्कुल. और जो भी करो अच्छा करो, बेस्ट करो, पूरी मेहनत से करो. एग्जैक्टली. इस तरह का मोरल सपोर्ट मिलना आप के हौसले बुलंद कर देता होगा ना, एज अ किड हु स्टेपिंग आउट की अब और क्या चाहिए. आप मतलब मोटिवेशन से भर जाओ आप एक तरह से. बिल्कुल. और बिल्कुल. और उनका ये भी कहना था बेटा जो कुछ है वो आप लोगों का ही है, अल्टीमेटली बच्चों का ही है ना. राइट. तो लेकिन ये है कि आप जो करना चाहते हो वो करो. गॉड फॉरबिड इफ यू फेल, दिस इज ऑलवेज देयर फॉर यू. राइट राइट. We're always there, and that's such a huge moral support.
एब्सोल्युटली। तो अब 20 साल बाद आप खुद अब पिता हैं, आपके बच्चे हैं, एंड दैट पीस ऑफ एडवाइस विच यू गॉट फ्रॉम योर फादर, यू यू विश टू, डू यू अबाइड बाय इट एंड गिव इट फॉरवर्ड टू योर चिल्ड्रन एज वेल? Why would I not? I mean, I cherish that thought and that feeling so much coming from my father. I'd be a stupid guy not to, you know, to pass it down to my children, because that's how life should be. That's how parents should be. What are you there for? As parents, you've got to help your children grow and evolve in the way they want to. What makes them happy? ऑब्वियसली गिविंग देम राइट गाइडेंस कि अगर भाई डकैती करना चाहता तो डकैती में चोरी में आप उसका हाथ नहीं देंगे साथ देंगे ना बिल्कुल अगर कोई चीज करना चाहता है बच्चा तो उसको करने देना चाहिए राइट। और देखिए कामयाबी और नाकामयाबी वो तो आपके हाथ में नहीं, बिल्कुल कोशिश करना ये आपके हाथ में, क्या बात, तो कोशिश कर ही सकते हो। बहुत ही बढ़िया, बहुत ही उम्दा। इन योर अर्ली डेज ऑफ करियर, जब आपने शुरू किया था, आप बॉम्बे आ गए, थिएटर में काम करने लगे, थोड़ा और काम मिलने लगा टू सर्वाइव, टू पे द बिल्स इन सिंपल वर्ड्स, कब वो, क्या आपको वो मेमोरी है जहन में जब आपको पहली बार एहसास हुआ कि ओ अब लोग थोड़ा पहचानने लगे हैं, शायद थोड़ा पॉपुलर हो रहा हूं? ये देखिए बॉम्बे के अंदर पॉपुलैरिटी जो है थिएटर सर्कल में तो बन चुकी थी, लेकिन एक मास पॉपुलैरिटी जो होती है वो आई थिंक मेनली केम फ्रॉम दैट कमर्शियल, वो एक पेंट्स का कमर्शियल था सुनील बाबू वाला, दैट वाज माय फर्स्ट कमर्शियल एंड इट बिकेम द यू नो द बिगेस्ट एग्जैक्टली कमर्शियल ऑफ द डेकेड एंड इट बिकेम फॉर मी अ रेफरेंस पॉइंट, यू नो कि भाई जमील खान कौन, यू सीन दैट कमर्शियल, ओह अच्छा दैट। और सो या उस एशियन पेंट्स के कमर्शियल में व्हाट आई एब्सोल्युटली लाइक्ड वाज कि आप काफी यंग थे, लाइक ये 20 साल रफली 19-20 साल पुरानी बात है, और उसमें भी आपको लाइफ के तीन एजेस में दिखाया गया था, एक यंग, फिर एक मिडिल एज और एक सीनियर सिटीजन वाले एज वाले चेहरे पे, एंड दैट्स द ब्यूटी ऑफ इट। और एक आई थिंक आप नॉर्थ से आते हैं शायद इसलिए आपके लहजे में वो एक बोलने का तरीका है, and I think that was the वो रह गया लोगों के मन में, अब वो बात like चिपक गए कि Asian Paints का एक वो एक you know था एक brand value आपसे जुड़ गया कि ओ सुनील बाबू बढ़िया है वो तो beautiful। आपने एक जगह interview में mention किया कि आप जब बॉम्बे आ गए आप professional theatre करने लगे और आपको फिर एक play मिला जहाँ नसीर साहब नसीरुद्दीन शाह के साथ आपने एक play किया जिसका नाम है संक्रमण। आपने उसमें फादर सन रिलेशनशिप था फर्स्टली, आई हैव नॉट सीन इट टू बी ऑनेस्ट, बट दिस इज व्हाट आई हैव गॉट फ्रॉम व्हाट यू मेंशन समवेयर कि व्हाट यू रियली एडमायर अबाउट नसीर साहब इज कि व्हेन ही गेट्स इनटू द कैरेक्टर ही जस्ट इज नॉट एक्टिंग, ही इमर्सेस हिमसेल्फ, ही वेयर्स दैट कैरेक्टर ऑन हिज बॉडी एंड ही लिव्स इट टू द बेस्ट ऑफ इट्स अबिलिटी एंड यू कॉल इट द परफेक्शन। सो उस तरह का परफेक्शन आपने किसी भी वेदर इट थिएटर ऑन स्क्रीन मूवीज ओटीटी कहीं भी आपने ऐसा कोई किरदार निभाया हो जहां आपको वो फीलिंग आई हो कि ये मैंने जी लिया है, मजा आ गया इसको करके? देखिए क्या होता है ना कि फिल्म में और थिएटर में जो फर्क है वो ये है कि मुझे अकॉर्डिंग टू मी कि वो जब आप उस दौर थिएटर में यू आर लिविंग दैट कैरेक्टर फॉर दैट पीरियड ऑफ टाइम एंड इट्स कंटिन्यूअस राइट, ठीक है, और सिनेमा में वो ब्रेक्स में आता है, वो सीन सीन करके आता है या यू नो कट के आता है, राइट, तो इट इज मोर डिफिकल्ट इन सिनेमा आई थिंक टू मेंटेन दैट यू नो यू शूटिंग ओवर पीरियड ऑफ 1 or 2 months और व्हाटएवर, तो वो थोड़ा सा मुश्किल होता है टू बी एबल टू इमर्स्ड इन दैट कैरेक्टर एंड टू बी एबल टू वेयर दैट और बी to live that character as you put it. फिल्मों में मुझे जब उस टाइप का रोल मिलता है ना, जैसे अभी रिसेंट एग्जाम्पल में तो मुझे गुल्लक वो देता है वो फील, जी कम्प्लीटली वो फील देता है जिसमें कि यू गेट यू आर दैट कैरेक्टर एंड यू आर लिविंग इट राइट फॉर दैट वन मंथ व्हेन यू आर शूटिंग इट, या
क्योंकि कोई और डिस्ट्रैक्शन नहीं है। हाँ. थिएटर में वही होता है कि उसमें कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं है। हाँ. आप स्टेज पर स्टेज पर गए हाँ. और जब आप पूरा आप किरदार आपने निभाया और निभा के आ गए एंड देन यू आर आउट ऑफ इट। राइट। तो ऐसा करने गुल्लक इज अ रीसेंट एग्जांपल। थिएटर में तो जिस प्ले का आपने नाम लिया जो कि संक्रमण वाज अ पार्ट ऑफ अ प्रोडक्शन कॉल्ड कथा कोलाज, इट वाज एंड इट्स वन ऑफ माय मोस्ट फेवरेट प्रोडक्शंस। मंटो इसमत हाजिर है कथा कोलाज। तो इन इन दो प्लेज में जो मैंने किया है, दैट इज वेयर आई फेल्ट आई वॉज इन माई एलिमेंट और मैं भूल जाता था, दुनिया बाहर की दुनिया मुझे नहीं दिखती थी। क्या बात है। और वैसा ही थिएटर में भी फिल्मों में भी मुझे अगर मैं कहूंगा तो वो लैंडमार्क फिल्में जो हैं जिनको मैं अपनी लैंडमार्क फिल्में मानता हूँ, राइट, इफ आई स्टार्ट गो बैक टू माई अर्ली डेज, लॉइंस ऑफ पंजाब वॉज वन, बेबी वॉज वन, गैंग्स वॉज वन, एंड नाउ गुल्लक। गुल्लक ये इन इन कैरेक्टर में बहुत मजा आया, बहुत मजा आया। राइट। आप मतलब नेचुरली आप अपने आप को मतलब ज्यादा एफर्ट नहीं लेना पड़ा आपको उस किरदार में पोर्ट्रे करने में, भी मजा आया वेदर इन स्पाइट ऑफ इट बीइंग ऑन स्क्रीन, भले वो टुकड़ों में करना पड़ा बट आप जुड़े रहे उस किरदार से। बिल्कुल, वो उन कैरेक्टर्स को सिनेमा में तो ऑब्वियसली एज आई सेड वो टुकड़ों में होता है तो आपको मेंटेन करना थोड़ा मुश्किल होता है, तो उसका अलग चैलेंज है। बट यस, आई एंजॉयड प्लेइंग दिस कैरेक्टर। इन कैरेक्टर्स को निभाने में, इन कैरेक्टर्स को बनाने में और इन कैरेक्टर्स को फिर अदा करने में जी मजा जरूर आया। क्या बात है, बहुत बढ़िया, शुक्रिया ये शेयर करने के लिए। और अब आपने गुल्लक की बात की है तो गुल्लक का से रिलेटेड मैं सबसे पहले तो आपको बताना चाहूंगा, सीजन टू बहुत रेयरली हमें देखने मिलता है कि सीजन टू सीजन वन से बेहतर कर गया हो हर एस्पेक्ट में, राइटिंग, एक्टिंग, डायरेक्टिंग, परफॉर्मेंसेस, एवरी सिंगल एस्पेक्ट। गुल्लक टू ने दिल जीत लिया है अक्रॉस द ग्लोब जो भी है, और ये एक ऐसा शो है जो आप फाइनली सपरिवार बैठ के देख सकते हैं, आप हंसेंगे, रोएंगे, लॉट ऑफ मेमोरीज एंड एवरीथिंग। सो फर्स्टली थैंक यू। संतोष मिश्रा का जो कैरेक्टर है, क्या आप ऐसे किरदार को पर्सनली आप अपने लाइफ में मिले हैं, जानते हैं ऐसे लोगों को, ये रेफरेंस पॉइंट लेना आसान था? अगर आपको अपने क्राफ्ट पर भरोसा है और उस पर काम किया हुआ है आपने, तो ये किरदार ऐसे हैं जो जिनको आप हर मोहल्ले में, हर घर में, हर खानदान में आपको ये कैरेक्टर्स दिखेंगे, बिल्कुल, पर्टिकुलरली नॉर्थ इंडिया में खासतौर से, क्योंकि उसका फ्लेवर वैसा है। हाँ। और मैं नॉर्थ इंडिया से हूं भी, तो मैंने अपने इर्द गिर्द अपने पड़ोस में, अपने रिश्तेदारों में, अपने घर में, अपने अपने इमीडिएट फैमिली में भी ऐसे किरदार देखे हैं और ऐसे इमोशंस देखे, ऐसे किस्से देखे हैं, बिल्कुल, या सुने हैं, नहीं देखे हैं तो सुने तो जरूर हैं। हाँ। तो वो जिया है हमने। तो संतोष मिश्रा या गुल्लक को करना बहुत मुश्किल नहीं है अगर आप अपने क्राफ्ट की पकड़ रखते हैं तो। तो इंस्पिरेशन या रिलेट करना या उसको उसको यूज करना, इमोशन को यूज करना, वो कहीं ना कहीं से मिल ही जाता है, बहुत मुश्किल नहीं हुआ इसमें वो इमोशन को ढूंढना, उस इमोशन को रिक्रिएट करना। Got it. और सबसे सबसे खासियत एंड आई थिंक द प्राइमरी रीजन गुल्लक सबके दिल के करीब या इतना पॉपुलर होने की वजह है उसका रिलेटेबिलिटी क्वेश्चन। इतना ज्यादा लोग रिलेट कर जाते हैं, वो पापा हो, अन्नू हो, हर्ष हो या मम्मी हो, हर एक का किरदार जो उनके आपस में इक्वेशन है, वो लड़ाई है, प्यार है, झगड़े, एवरीथिंग हमने सबने अपने घर में कभी ना कभी देखे हुए हैं। बिल्कुल। गोइंग टू द सीजन टू फाइनल एपिसोड जहां परिवार का फोटोग्राफ खींचा जा रहा है, ये पूरे सीजन टू का मेरा सबसे सबसे फेवरेट सीन है, बिकॉज उस कास्ट में, उस फ्रेम में जितने लोग हैं और स्पेशली आप और वैभव, पापा और अन्नू मिश्रा, बिना एक शब्द कहे जो आपने दिखा दिया है आंखों से और उस बॉडी लैंग्वेज से, मेरे गूज बम्स आ रहे अब ये सिर्फ बताते हुए कि वो इतना इम्पैक्टफुल था। दो क्वेश्चंस हैं मेरे उससे रिलेटेड। मेरा पहला सवाल, डायरेक्टर साहब से आपको क्या रेफरेंस मिला था
कि अच्छा ये है ऐसे, क्योंकि बात नहीं करनी है, डायलॉग्स नहीं है उसमें। और दूसरा क्वेश्चन ये है कि उस किरदार को या उस सीन को निभाते वक्त कोई ऐसी मेमोरी आपकी पर्सनल आपने उठाई हो, या कोई और किरदार आपने थिएटर प्ले में किया हो जिसका रेफरेंस आपने लिया हो और उसको इतना नेचुरल लगा है वो कि एक्टिंग नहीं लगी, ऐसा लग रहा है कि आपने दिल खोल के वो हाथ रखा है अन्नू के कंधे पे, तो ये आपसे जानना चाहूंगा मैं। देखिए वो ऐसा हिस्सा है जिंदगी का सबकी, क्योंकि हमारी बॉन्डिंग बहुत कमाल की है इसमें, गुल्लक में जो हम चारों हैं जी, वो बॉन्डिंग बहुत कमाल की, बिल्कुल रियल है। और अन्नू ने जो काम किया था वो मेरे ख्याल में सबके साथ कहीं ना कहीं जिंदगी में कोई कोई ऐसा मोड़ होता है जब आप अपने बड़ों से गुस्से में या जाने अनजाने में कोई ऐसी बात कह जाते हैं जो कि ठेस पहुंच जाती है जी, जो कि उसमें हुआ। और वो किसी भी रिश्ते में हो सकता है, वो मियां बीवी के रिश्ते में हो सकता है, बाप बेटे में हो सकता है, भाई भाई में हो सकता है। तो ये हमने, हम सभी ने उस इमोशन को जिया है, उस इमोशन को देखा है या महसूस किया है कि कभी कभी ना कभी तो हुआ है। मैं आपको एक, अब मैं अपने फादर को मैं जैसे बताऊं, मैं शुरू के दिन थे, मैं जा रहा था, मैं बॉम्बे आने की तैयारी कर रहा था, तो पैकिंग चल रही थी एंड ट्रेन के आने का टाइम हो रहा था, डैड आए और उन्होंने कहा कि जल्दी करो ट्रेन छूट जाएगी, जल्दी निकलो, चलो जल्दी करो। तो अब मैं आई वॉज इन द थिक ऑफ थिंग्स विद माई मॉम, ये अच्छा ये रखना है मॉम की, अच्छा ये भी रख लो एंड मैं बगैर कुछ सोचे मैंने उनको ऐसे बोल दिया, मैंने कहा अबू अरे अरे अबू पगलवाई मत, कुछ ना कुछ भूल जाऊंगा मैं। सिर्फ वो शब्द था पगलवाइए मत जी, और वो उस वक्त तो मैं भूल गया जी, उसे निकल गई वो बात था जी, भाई एक गर्मा गर्मी वो बात निकल गई, लेकिन वो कहीं मुझे मुझे वो हर्ट करती है आज भी कि मेरे मुंह से ऐसा भोंडा अल्फाज निकला कैसे अपने फादर के लिए। राइट, वो मुझे क्या कर रहे थे, मुझे ये बोल रहे थे बेटा जल्दी करो ट्रेन छूट जाएगी। तो वो आज भी मुझे तकलीफ देती है वो बात, लेकिन मेरे डैड ने कुछ बोला नहीं, वो मतलब वो खामोश हो गए और वो हट गए वहां से। ओके, एंड देन आई लेफ्ट। मैं ट्रेन में बैठने के बाद, हालांकि एहसास मुझे थोड़ा थोड़ा हो रहा था, जब मैं ट्रेन में बैठा फिर उसके बाद देन इट हिट मी कि मैंने, इट वाज रॉन्ग। फिर मैं बॉम्बे पहुंचा, बॉम्बे पहुंचने के बाद फिर उनका फोन आया कि खैरियत से सब ठीक ठाक पहुंच गया, एंड देन आई टोल्ड हिम कि अबू आई एम सॉरी, वो मेरे मुंह से ऐसे निकल गया था। उनका नहीं बेटा कोई बात नहीं, आई अंडरस्टैंड। तो इस सीन के लिए आपको कुछ रेफरेंस था, कुछ नोट्स डायरेक्टर साहब से मिले थे, या बस ये था कि आपको जैसा ठीक लगे और फिर देखेंगे? उस सीन को समझना बहुत जरूरी है। हाँ, कि भाई एक खिंचाव है बाप बेटे के बीच में, और उसके पहले भी अगर आप गौर करें तो बाप अपने आप को काट नहीं रहा है। बाप अपने आप को खिंचा हुआ नहीं है, बाप तभी होता है ना जब वो समझे कि बेटा, बेटे ने गलती की है, लेकिन डोंट रब इट इन। आप बड़े कब होते हैं, जब इस बात का एहसास रहता है कि भाई हाँ गलती हो गई ना, इंसान से होती है गलती, और ये तो मेरा बेटा है, नॉट अ स्ट्रेंजर। तो दिस वॉज देयर इन, मतलब इन द स्क्रिप्ट, बट दैट वो उस एहसास को लेके जीना है। वो बाप बाप तभी बनता है ना। बिल्कुल बिल्कुल, क्या क्या बात, बगैर कि औलाद को, औलाद किस किस एहसास से गुजर रहा है, किस किस मुश्किलात से गुजर रहा है, वो तो माँ बाप को तो समझना चाहिए वो चीज। वो कैसे माँ बाप जो ना समझे अपनी औलाद को यार। जी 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 बिल्कुल। आपके हिसाब से, हैविंग सच अ लॉन्ग करियर, डन सच वर्सेटाइल कैरेक्टर्स एंड रोल्स ऑन स्क्रीन ऑफ स्क्रीन बोथ, हाउ इम्पोर्टेंट डू यू थिंक इज इम्प्रोवाइजिंग अ सीन एज एन एक्टर? विद इन द फ्रेमवर्क इम्प्रोवाइजेशन तो होता ही है। ओके, एक ढांचा होता है, इम्प्रोवाइजेशन कुछ ना कुछ तो होता ही है ना।
आप वरना अगर वो उसमें इम्प्रोवाइजेशन नहीं है तो आप जिस तरीके से करेंगे और मैं जिस तरीके से मैं करूंगा वो तो एक जैसा ही हो जाएगा ना। सही बात तो वो है। अलग अलग इंडिविजुअलिटी आएगी उसमें ना, जब अलग अलग एक्टर्स करेंगे तो उसमें अपना एक कुछ जरूर लेके आता है इम्प्रोवाइजेशन। मूविंग अवे फ्रॉम दिस, कुछ एक चीजें होती हैं जो कि ऑन द स्पर ऑफ द मोमेंट हो जाती है ना, जिनको कि आप इम्प्रोवाइजेशन कह सकते हैं, विच इज नॉट देयर इन द स्क्रिप्ट, और वो कुछ इन द मोमेंट हो गई, विच इज मैजिकल। दोज आर द मैजिक मोमेंट्स फॉर मी। मतलब इम्प्रोवाइजेशन आई थिंक इज अ वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट ऑफ द क्रिएटिव प्रोसेस, और उसके बगैर मेरे ख्याल में एवोल्यूशन, एंड आई थिंक एवरी क्रिएटिव पर्सन, इवन अ डायरेक्टर आई एम श्योर इज वेरी किक्ड विद अ गुड इम्प्रोवाइजेशन। डेफिनेटली, अगर कोई चीज, और क्यों नहीं यार, अगर इम्प्रोवाइज होकर चीज बढ़िया बन रही है तो किसी का एतराज नहीं। Before we move on to our quick game session, one last question would be, you've done such versatile roles, as I mentioned. Now, what kind of characters or roles excite you the most? Ki, oh, ye karne mein sabse zyada maza aata hai. Or is there anything which you want to do, but you haven't done it yet? Yeah, there is so much to do. There is so much to explore. koi bhi cheez jo challenge kare mujhe. Right. मुझे लगे, मुझे जिसको करने में मजा आए, थोड़ी मेहनत भी लगे। केक वॉक अभी जैसे मैंने एक किया है अभी, जो कि which fell into my lap at the last moment। अच्छा। मतलब it was, हाँ, मतलब I barely got a week's time and it was a difficult part। Okay। But I loved it and enjoyed it। तो because it was challenging and it was a hectic shoot। You start to finish, it was just me. My scenes were being canned day in and day out. Okay. So there was no breathing space, much of a breathing space. But it was really interesting and exciting. So wo jo cheezein jo karne mein jinko kuch nikale, kuch tel nikale jise bolte hain, tel nikal jaye karne mein. Jahan pe aapko wo karne mein maza lage ki sochna pade ek raat pehle ki kal kaise hoga, aap jab 100% nahi ho wahan pe, that way wala feeling andar se ek, oh absolutely, kya baat hai. For instance, गुल्लक अभी ऐसा हो गया है कि जमील खान और संतोष मिश्रा में बहुत ज्यादा फर्क नहीं है, अगर मतलब इन द सेंस कि जबान वगैरह में फर्क है, लेकिन इन टर्म्स ऑफ लिविंग दैट पार्ट इट इज नॉट टू डिफिकल्ट। ओके आप इंजन, आप असलियत में भी काफी सिंपल सी लाइफ जीते हैं, दैट्स हाउ यू आर इन रियल लाइफ। बिल्कुल। ओके, एक एक्टर की जिंदगी में, स्पेशली जब आप ऑन स्क्रीन काम करते हो, काफी किस्से, छोटी छोटी चीजें जो आपके निजी जिंदगी में होती हैं, आप उनको रिकलेक्ट करके जब आप करते हो तो उसमें एक अलग अपनापन आता है अपने आप उसको एक्ट आउट करने में, तो वो तो बहुत ही। और जितना आप, जैसे आपने बोला, आप एक सिंपल लाइफ जीना प्रेफर करते हैं, आप खुद का काम खुद करना, एंड ऑल ऑफ दोज थिंग्स कीप यू कि अच्छा ये आज भी ऐसे होता है, ये ऐसे होता है, और आपको वो दिख जाता है काफी आसानी से। आप एक एक सीन है जब वो नई एक्टिवा आती है घर में, तो मिश्रा जी जो गॉगल लगा के जो निकले हैं, ऐसे बाल उठते, वो तो अलग लेवल है, मतलब मैं बता नहीं सकता, ऐसे इतने सारे अंकल्स और इतने सारे लोगों को हमने देखा हुआ है, तो दैट इज फैबुलस, ग्रेट, थैंक यू सो मच फॉर शेयरिंग ऑल ऑफ दिस। एक छोटा सा गेम है जहां हम कोशिश करेंगे आपकी पसंद और आपके प्रेफरेंस जानने की कोशिश करेंगे, जो वेयर वी विल ट्राई एंड अंडरस्टैंड योर फेवरेट्स, राइट? ग्रेट। सो द फर्स्ट थिंग वी वुड लाइक टू नो इज द three favorite shows, it could be Indian and international, anything. Abhi maine ek bada acha mind hunter dekha maine, kya baat, beautiful, yeah, I loved that. Maine zyada OTT pe dekha nahi hai, lekin abhi recently, abhi aane ke baad hi somebody mentioned mind hunter, maine kaha chalo mind hunter dekha na, I really, I watched the first season, abhi second season baki hai, but I loved that. Aur uske alawa Panchayat is something which I loved. I saw that also because mere pasandida hai usme Raghu bhai aur Patal Lok bahut acha hai. Aapke teen favorite movies jo aapne again Indian and international space mein, agar main bahut pehle chala jau to Amar Akbar Anthony. Wah kya baat. Fir uske baad ek film thi Gulzar sahab ki, aha, kya naam hai yaar, Ijazat.
ओह बहुत बढ़िया, वो क्या मेरी पसंदीदा फिल्मों में से है। बात। और इंटरनेशनल में गुड फिल्म लाइक गॉडफादर है ऑब्वियसली। वो तो मतलब मस्ट वॉच है, वो तो होना कल्ट है वो। ग्रेट। कोई भी 3 डायरेक्टर्स जिनके साथ आपने अभी तक काम नहीं किया है बट आप करना चाहें। क्या कुछ एक हैं, विशाल भारद्वाज इज वन ऑफ देम। अपना बात। क्या नाम है, श्रीराम राघवन इज वन ऑफ देम। नाइस। मणिरत्नम इज वन ऑफ देम। नितेश तिवारी इज वन ऑफ देम ओहो जिनके साथ काम नहीं किया है, एंड आई'd लव टू। अरे यार, ओ बैनर्जी साहब, दिवाकर बनर्जी। क्या बात है, क्या बात है। आपने एक चीज मैं मेंशन करना चाहूंगा, जो आपने नाम लिए हैं ये 4-5 नाम, ये जी इतना वैरायटी ऑफ फिल्में बनाते हैं, आई थिंक यू विल टच एवरीथिंग इफ यू हैव द फॉर्च्यून टू वर्क विद ईच वन ऑफ देम। दैट इज अ वेरी इंशाल्लाह। वेरी अच्छा, गुड चॉइस, अमेजिंग अमेजिंग। नेम एनी 3 थिंग्स यू कांट लिव विदाउट। एक तो ऑब्वियसली परफॉर्मिंग आर्ट्स में से कोई भी एक चीज जरूर रहनी चाहिए, बिल्कुल। मतलब बीट इन फ्रंट ऑफ द कैमरा और ऑन स्टेज, हाँ उसके बगैर मुश्किल हो जाएगा। ओके। हाँ किताबें क्या किताबें, बात। और यार इस दौर में अगर इंसान को गिनना चाहते हो तो बच्चों के बगैर भी बड़ा मुश्किल हो जाएगा। बिल्कुल। लवली, थैंक यू फॉर बीइंग ऑनेस्ट। नाउ और लास्ट थिंग, 3 थिंग्स यू वुड लाइक पीपल टू नो अबाउट यू, जो आपको लगता है शायद ज्यादा लोगों को ना पता हो आपके बारे में। मेरे बारे में जितना कम पता हो लोगों को अच्छा ही है। ये कि यार मुझे फेकनेस बिल्कुल पसंद नहीं है। प्रिटेंस अच्छा नहीं लगता, जी। सकिंग अप अच्छा नहीं लगता। नाइस। जो है वो सामने है, मुंह पे है, मुझे अच्छा लगता। मुझे लल्लो चप्पो अच्छी नहीं लगती। करे नहीं सर, क्या काम किया आपने सर, अरे अब तक आपने तो झंडे गाड़ दिए, वगैरह जी। उसकी जरूरत नहीं है। हाँ मतलब बी ऑनेस्ट, राइट। ऑनेस्टी मुझे, ऑनेस्टी एंड स्ट्रेट फॉरवर्डनेस इज व्हाट आई लाइक। जेन्युइन रहिए यार, जेन्युइन रहिए, बी ऑनेस्ट, बी जेन्युइन। और क्या कि मैं बहुत ही सिंपल सादा इंसान हूँ, और मैंने अपनी जरूरियात जिंदगी बहुत महदूद रखी हैं। बहुत ज्यादा चीजें जो लवाजमात फैंसी। है जिंदगी के बढ़ाए नहीं। हाँ राइट राइट। नॉर्मल रेगुलर जिंदगी है, एक मिडिल क्लास अपब्रिंगिंग है, और मिडिल क्लास वैल्यूज हैं, और एक्सपेरिमेंट्स करने हैं, एक्सपेरिमेंट्स करने हैं, और क्रिएटिव फील्ड में तो डेफिनेटली करने हैं, लेकिन जिंदगी के साथ बहुत ज्यादा खिलवाड़ नहीं करना, हाँ क्या बात है। रिश्तों के साथ कोई खिलवाड़ नहीं करना। बिल्कुल, बहुत बढ़िया, बहुत बहुत शुक्रिया, आपने इतना ऑनेस्टली इन क्वेश्चंस का आंसर किया। बिफोर आई लेट यू गो, इज देयर एनी अदर प्रोजेक्ट वेयर कैन वी सी यू नेक्स्ट, जो आप ऑफिशियली बता सकें अगर कुछ है तो। एक शो मैंने किया है अमेज़न प्राइम के लिए जिसका नाम है बाबा ब्लैक शीप। वाओ इट वाज अ ग्रेट एक्सपीरियंस वर्किंग ऑन दैट। राजा मेनन इज द डायरेक्टर। अच्छा फिल्म वाइज आई एम वर्किंग ऑन समथिंग राइट नाउ व्हिच आई विल टॉक अबाउट लेटर। इट्स स्टिल टू नेसेंट स्टेज टू या टॉक अबाउट। इंशाल्लाह फिंगर्स क्रॉस्ड, वी वुड एक्सपेक्ट बोथ ऑफ दिस टू कम विद इन 2021। वी विश यू ऑल द वेरी वेरी बेस्ट फॉर बोथ द रिलीजेस, और बहुत बहुत थैंक यू सर। शुक्रिया सर आपने टाइम निकाला हमसे बात करने के लिए। थैंक यू, थैंक यू। इट वाज प्लेजर टॉकिंग टू यू एंड बी इन टच। थैंक ग्रेट प्लेजर यू। एंड विश यू ऑल द बेस्ट सर। इफ यू एंजॉयड दिस कॉन्वर्सेशन, डू कॉमेंट डाउन बिलो एंड शेयर इट विद योर फ्रेंड्स। ऑल्सो Do not forget to subscribe to Binge Buddies for more such candid conversations. See you all next time.